डर के मारे पूरा लीम्प करा दिया। हिप्पी ने मजाक उड़ाया, डरपोक कुत्ता, डरपोक कुत्ता। डर के मारे भागते भागते शेरू बाथरूम में घुस गया। वहां उसका सामना हुआ रबड़ की बतख से। शेरू ने उसे खतरनाक दुश्मन समझा और उस पर छलांग लगा दी। छपाक, पूरा पानी बाहर आ गया और पूरा बाथरूम सैलाब में बदल गया। हिप्पी ने बतख उठा ली और मजे से कहा, ड्रपुक कुत्ता, ड्रपुक कुत्ता। शेरू ने गुस्से में भुनक कर कहा, यह मजाक नहीं था। हिप्पी हंसी से लूट-पुट हो गया।